गर्मा गर्म मूंग दाल और मेथी की जुगलबंदी। चलिए मिलके बनाते हैं सिंपल सी रेसिपी। मेथी को लेके उसे वॉश कर लेना है और उसे कट कर लेना है। एक पेस्ट हम रेडी करेंगे, उसके लिए सारी चीज़ें रोस्ट कर लीजिए। अब कढ़ाई में डालना है तेल, जीरा, प्याज, मिर्ची, हींग और ये चने की दाल जो मैंने 2 घंटे पहले ही भिगो के रखे थे। अब डालेंगे टमाटर और ये हमारे घरगुती मसाले, जिसे हल्दी, धनिया, मिर्ची और थोड़ा सा पानी डाल के इसे हमें 10-15 मिनट के लिए पकाना है। चने में हम डाल देंगे ये मेथी और ये हमारा पेस्ट। थोड़ा सा नमक डाल के इस सब्जी को और 10 मिनट पकने देंगे। अब गरम गरम पराठे के साथ इसको सर्व करेंगे और आप इसे एंजॉय करिए।